बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे YouTube के नाज़रीन, मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज मैं आप दोस्तों के सामने खुश्क खांसी के बारे में बहस करेंगे और इंशाअल्लाह ताला इसकी अलामात, इसके असबाब और इसका इलाज बताऊंगा। आपके लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाली है, इसलिए इसे आखिर तक सुने। तो दोस्तों, आजकल खुश्क सर्द मौसम है। खुश्क सर्द खांसी जो है उसके दो असबाब होते हैं। एक सबब खुश्क सर्द अशिया का बकसरत इस्तेमाल और दूसरा खुश्क सर्द मौसम। तो नाज़रीन, जब जिस्म के अंदर खुश्की सर्दी बढ़ती है तो जिस्म के उज़लात जो हैं वो मुतासर होते हैं, पट्टे मुतासर होते हैं, वो सिकुड़ना शुरू होते हैं। उस वक़्त फेफड़ों के जो उज़लात हैं वो भी सिकुड़ जाते हैं, शरियानें सिकुड़ कर तंग हो जाती हैं और बलगम गाढ़ा हो जाता है। बलगम अपने गाढ़े होने की वजह से और शरियानों की तंगी की वजह से आसानी से खारिज नहीं होता। खांस के मरीज़ का बुरा हाल हो जाता है, उसका चेहरा सुर्ख हो जाता है। तो आज का तो मरीज़ सारी रात बेचारा नहीं सो सकता। तो इस ऐसे मरीज़ के लिए एक शानदार नुस्खा मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। आपने सिर्फ 3 चीज़ें लेनी हैं: गुले गौज़बान, गुले बनफ्शा और सौंफ। तीनों चीज़ें 50-50 ग्राम लेकर आपने पिसवा लेनी है। और जो खुश्क खांसी का जो मरीज़ हो उसे उम्र के लिहाज से 1 ग्राम से लेकर 2 ग्राम तक 3 टाइम आपने देनी है। और अगर खांसी बहुत ज़्यादा हो तो अजवाइन देसी 1 चम्मच और गुड़ तकरीबन 1 तोला का कहवा 1 गिलास पानी में बनाकर उसके साथ मरीज़ को दें। इंशाअल्लाह ताला मरीज़ ठीक हो जाएगा। आपसे दरख्वास्त है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करें और कमेंट्स करें। इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द दूसरी वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर होऊंगा। हकीम गुलाम हबीब अवान, अल साबिर इनकलाबी दवाखाना, डेरा इस्माइल खान।